कभी सोचा था झरने के पास बैठे होंगे, नदी बह रही होगी और वहाँ मैं प्याज काट रही होंगी सीरियसली। तो सबकी अपनी अपनी ना अपने डेस्टिनेशन में एक अलग ही प्लान्स होते हैं। मेरे मेरी डेस्टिनेशन में प्लान्स होते हैं कि मैं कुछ ना कुछ कुक करूँगी। तो जंगल वाली कुकिंग के बाद मैं यहाँ पे भी चिकन ही बना रही हूँ। और ये देखो व्यू, व्यू के बाद अब ना मैं सीधा टमाटर वमाटर काट के ना सिर्फ, और ये मैं बस बनाना शुरू कर देती हूँ। मेरा हेल्प करने के लिए मेरे साथ थी ये मन्नू भाई साहब, इन्होंने मेरा एंटरटेनमेंट का भी पूरा ध्यान रखा। ये चिकन बन रहा है और ये व्यू, मतलब काश बस यही देखती रहूं और यही खाना बनाने लगूं। हाँ, ये प्लान अच्छा था। खैर चलो अब इसको एंजॉय भी करते हैं, बहुत टेस्टी बना था। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाय।